हर वर्ष की तरह इस बार भी दुनिया भारत के पराक्रम की झांकी देखेगी गणतंत्र दिवस पर। इंटेलिजेंस ब्यूरो ने 9 पन्नों का अलर्ट शेयर किया है दिल्ली पुलिस से। 30 जनवरी को सुरक्षा पूरी तरह से चौक चाबंद की जाए। इस सुरक्षा में जमीन से सुरक्षा के साथ साथ आसमान से सुरक्षा होना भी बहुत आवश्यक है। जहां तक सूचना के तंत्रों का मामला है, उसमें वो सारे साधन लगाए जाने चाहिए जो कि कन्वेंशनल हथियारों के साथ साथ अनकन्वेंशनल हथियारों पर भी प्रहार कर सकें।